नमस्ते दोस्तों, आज हम मंदसौर के मशहूर पाशुपतिनाथ मंदिर जा रहे हैं और देखो साथ में कौन है। मंदिर जा रहे हैं भाई, ब्लॉग भी बन रहा है, दोनों का कॉम्बो। ये देखो यहाँ हर कोना भक्ति से भरा है। ये फूल वाले भैया देखो फुल मंदिर वाइब्स दे रहे हैं। यहाँ आके एक अलग ही शांति मिलती है दोस्तों। भाले ही मैं बंदर हूँ, लेकिन भगवान के दर्शन सबके लिए होते हैं। ये जगह ना भाई हर बार आके दिल को छू जाती है।